हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आयांश अनिष्कास व्लॉग। तो आज मेरी भी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है और आयांश को थोड़ा बुखार जैसे है। बुखार भी नहीं, कोल्ड फ्लू और कफ भी है और बहुत खांसी आ रही है और अभी सोया है आयांश। तो मैंने सोचा कि उसको एक काढ़ा बना दूं घर पे। यहाँ पे हमारे गार्डन में बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिससे मैं काढ़ा बनाती हूँ। अभी बारिश के दिनों में ज़्यादातर मैं बनाती थी, अभी तो कुछ नहीं था, लेकिन अभी पिछले दिनों में आयुष ने बहुत सारा कुछ खाया, आइसक्रीम ये वो जूस वगैरह, तो इससे उसको अभी खांसी आ रही है बहुत। तो अभी मैं काढ़ा बनाऊंगी। तो काढ़ा बनाने के लिए मैं क्या क्या यूज़ करती हूँ वो आपको मैं दिखाती हूँ। तो हमारे बगीचे में है लेमन ग्रास, मैंने 2 जगह लगाया है, तो वो मैं लूँगी। ये रहा लेमन ग्रास यहाँ पे। और एक इस तरफ भी लगाया हुआ है, लेकिन ये थोड़ा बड़ा नहीं हुआ, मैं देखने गई थी तो मैंने वही लिया, पहले वाला। ये रहा तुलसी का पौधा जिसके मैं अभी और ये है तुलसी का पौधा, पान ये भी है। ये भी चाहिए, तो ये मैंने ऊपर। और एक हमारे घर के साइड का नेबर्स का उनका लिया। हमारे सब सूख गए हैं, अभी समर चल रहा है। सो गाइस, अभी चल रहा है गर्मी का मौसम, तो अभी यहाँ पे तुलसी मिलना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन मुझे मिल गई। और ये मैं 4 ऐसे पत्ते लेके आई हूँ लेमन ग्रास के। मैंने जो है धो ली है अच्छे से और दूसरा फ्रेश पानी डाला है। और ये लेमन ग्रास जो मैंने ऐसे गांठ मार के रखी है ताकि ये ऐसे लंबे लंबे ना छूटे, लंबे लंबे ऐसे, फिर वो बॉयल नहीं होगी अच्छे से। फिर मैं उसमें डालूँगी ब्लैक पेपर, थोड़ा सा धनिया, ये है अदरक का टुकड़ा जो मैं अभी बारीक कर रही हूँ ऐसे। और ये रहा गुड़ का टुकड़ा। तो सब डाल दिया है मैंने। अभी इसको हम रखते हैं बॉईल करने के लिए। सो गाइस, ये बॉईल हो रहा है अभी। अच्छे से बॉईल होने दो इसको 10-15 मिनट तक। उस पूरा जो उसका जो भी है निकल जाना है, पूरा पानी उसका मिक्स हो जाए होने तक इसको ऐसे ही बॉईल करके रखना चाहिए। फिलहाल अभी आयंश सोया है, तो जब उठेगा तब मैं और आयंश दोनों पियेंगे ये काढ़ा। अभी बॉईल हो रहा है, ये रहा काढ़ा। खोती काढून दाके, खोती काढून दाके, बेगीन ख ख कर ख कर कर ना कन्ना खोतली काढून दाके, खोकली परत खोकली काढून दाके। 1 2 3 काढ। कसं लागता? अंगोला मत बोलायचा.